दोस्तों देखिए, बिहार एसएससी का कल रात को बहुत देर रात तक ऑफिशियल नोटिस भी आया कि 13 जुलाई से टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट, ठीक है, शुरू हुआ। लेकिन यहाँ देखिए पेपर में भी आज दे दिया कि 13 से ही टाइपिंग टेस्ट शुरू। बिहार एसएससी 2014 कर्मचारी चयन, देखिए लिखा है यहाँ पर, बिहार कर्मचारी चयन आयोग बीएसएससी के प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा टाइपिंग टेस्ट के इंतजार अभ्यर्थी के लिए राहत भरी खबर। क्या है राहत भरी खबर भाई? कि आयोग ने 13 जुलाई से टाइपिंग टेस्ट लेने की घोषणा की। 13 जुलाई से टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हो गया। इसके लिए पाटलिपुत्र स्थित यूनो डिजिटल टीसीएस आयन के परीक्षा केंद्र बनाया जाना संभावित है। आयोग की ओर से टाइपिंग टेस्ट लेने के लिए पूरा निर्णय लिया गया, ठीक है ना। आगे देखिए बीएसएससी यहाँ पर देख लीजिए लिखा है क्या, 7 वर्षों तक अटकी है ये परीक्षा, होनी है 1240 पदों पर नियुक्ति। परीक्षा की ओर से 2014 में जारी हुआ था परीक्षा के विज्ञापन, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, मतलब कहने का मतलब कि हम लोगों का जो भी बिहार एसएससी के छात्र हैं उनका टाइपिंग टेस्ट बहुत ज़रूरी है, 13 जुलाई से फाइनल होगा। इसलिए जितना ज़बरदस्त हो सके तैयारी भाई कर लो, ठीक है। नहीं तो देख लो एकाएक तुरंत लेगा। हम लोग सोच रहे थे कि आगे होगा डिले होगा, लेकिन डिले नहीं होगा, तुरंत होगा। इसलिए बहुत जम के तैयारी करिए। हाँ, और यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कर दीजिएगा। थैंक यू भाई। जय